वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि आप लोग मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें ताकि आप लोगों के पास मेरी वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आ जाएं और आप लोग फुटवर्क पर जाकर टेस्ट दे पाएँ और अपनी जॉब हासिल कर पाएँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। शॉप 101। इस कॉल का ऑब्जेक्टिव है कि हमें उन लीड से बात करके डेटा कलेक्ट करना है जिनका शॉप 101 पर अकाउंट रजिस्टर्ड है और ये भी चेक करना है कि वो बिकम टॉप रीसेलर ऑन शॉप 101 को ज्वाइन करने में इंटरेस्टेड हैं या नहीं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।